जय हिंद साथियों। आज हम जो बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो भर्ती आई हुई है उसमें टाइपिंग टेस्ट के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। हम बात करते हैं इसके टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो जो इसमें टाइपिंग टेस्ट होता है वो 10 मिनट का होता है। दस मिनट का टाइपिंग टेस्ट होता है। उसमें एक्यूरेसी हमारी 95% मांगी जाती है और बैक स्पेस इसमें अलाउ नहीं होता है। MS वर्ड में बैक स्पेस अलाउ होता है और जो सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग की जाती है तो उसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं होता है। ये जो भर्ती होती है क्लर्क की भर्ती होती है, टाइपिंग टेस्ट इसमें बहुत ज़रूरी मांगा जाता है क्योंकि होना भी चाहिए, क्योंकि इसमें सारा जो काम होता है सब कंप्यूटर बेस होता है। तो इसमें कार्य की सटीकता को देखते हुए एक्यूरेसी भी 95% मांगी जाती है, जो कि पिछली बार 90% थी, इस बार 95 कर दी गई है। तो हम आगे बात करते हैं जब लैंग्वेज की, तो हम किसी भी लैंग्वेज में अपना टेस्ट दे सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश इन दोनों में ही टेस्ट होते हैं, टाइपिंग टेस्ट होते हैं, और किसी अन्य लैंग्वेज में नहीं होते हैं। तो हम अपनी इच्छा अनुसार हिंदी अथवा अंग्रेजी जब टेस्ट होता है उसी समय हम बताकर दे सकते हैं। जिस दिन मेडिकल होता है यानी टाइपिंग होती है उसी दिन मेडिकल होता है इसमें, और 30 वर्ड शब्द प्रति मिनट में हिंदी में टाइपिंग मांगी जाती है, और ये 9000 kdph यानी कि डिप्रेशन प्रति घंटा 9000 होते हैं, और इंग्लिश में टाइपिंग 35 शब्द प्रति मिनट मांगी जाती है, जिसमें 10,500 की डिप्रेशन प्रति घंटा के होते हैं, यानी कि 10,500 बार बटन दबना 1 घंटे में। इस हिसाब से स्पीड मांगी जाती है। और इसमें जो टाइपिंग होती है ये हिंदी में मंगल फ़ॉन्ट पर होती है और इंग्लिश में क्रुतिदेव 010 में होती है। इस बार ये कंबाइंड भर्ती निकाली है, पहले अलग अलग निकालते थे सभी फोर्स हैं। तो इसमें जो प्रैक्टिस की बात करते हैं हम प्रैक्टिस की, तो डेली प्रैक्टिस हम 3 से 4 घंटे यदि हम सीख रहे हैं तब, और यदि हम उसके कीबोर्ड के हम पूरा जान चुके हैं उसके बाद हम आधा 1 घंटा लगभग समय निकाल कर उसमें टाइपिंग कर सकते हैं। और इसमें जो पेनल्टी होती है और एरर होते हैं, तो जब हम एरर की बात करते हैं तो 5% एरर हमारे माफ़ कर दिए जाते हैं, यानी 100 शब्दों में से अगर 5 शब्द हमारे गलत हैं तो हमारे कोई गलती नहीं मानी जाएगी। उसके बाद में यदि हम 5% से ज़्यादा हम अगर गलती कर देते हैं तो उसके जो एरर होता है, एक शब्द के बदले 10 सही शब्द हमारे काट लिए जाते हैं। एक शब्द गलत होने पर 5% से ज़्यादा, एक शब्द गलत होने पर 10 शब्द सही शब्दों में से हमारे काट लिए जाते हैं। तो बात करते हैं हम इसकी प्रैक्टिस कहाँ से करें। तो इसकी प्रैक्टिस करने के लिए गूगल में हम टाइपिंग बाबा नामक की एक वेबसाइट पर जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें हमारे कुछ दिए हुए भी पैराग्राफ होते हैं, कुछ हम अपनी तरफ से बाय डिफ़ॉल्ट अपलोड कर सकते हैं। जो अपलोड करते हैं उनसे हम प्रिंट निकाल सकते हैं, और पेपर से देख के भी हम टाइपिंग कर सकते हैं। इसमें रिजल्ट सेम उसी तरह बनता है जैसे हम टेस्ट देने जाएंगे उस समय जो रिजल्ट बनता है, सेम उसी तरह इस वेबसाइट पर रिजल्ट बनता है। और इसे सीखने के लिए कमेंट बॉक्स में जाकर बताएं तो इस टाइपिंग बाबा सॉफ्टवेयर के बारे में हम डिटेल वीडियो एक बना देंगे। तो यही कुछ इसमें दिया गया है। और जो हमारा मेडिकल होता है वो टाइपिंग के जस्ट बाद में मेडिकल हो जाता है। जो भी टाइपिंग में बच्चे पास होते हैं उन सभी का मेडिकल ले लिया जाता है, और मेडिकल लेने के बाद में आपको ज्वाइनिंग लेटर आता है। जय हिंद।